अगर उनको आवाज चली गई ना, मैं नजरों से नजर नहीं मिला पाऊंगा उनके साथ, पता है। अरे टेंशन मत लो, मैं नहीं चिल्लाऊंगी। अच्छा मुंह में हाथ रखूंगी बस। यार मुझे ऐसे भरोसा नहीं है। तुम एक काम करो, मैं बाहर जाता हूँ, तुम अंदर जाके पहले आवाज निकालो, चेक करते हैं पहले। अच्छा ठीक है। ओके। अब निकालो आवाज। आ रही है आवाज मेरी। अरे यार ये वाली नहीं, वो वाली। अरे वैसी आवाज कैसे निकालूं ऐसे? तुम बिना अजीब बातें कर रहे हो। यार ये किसी काम की नहीं है। ओए अशोक, यहाँ पे आ। जी मालिक। एक काम कर, अंदर जा, मालकिन की आवाज निकालने में मदद कर, जल्दी जाओ। ठीक है मालिक। निकालो निकालो। भगवान। अबे ये क्या कर रहे हो तुम दोनों? साहब आपने तो बोला था मैम साहब की आवाज निकालने में मदद करनी है।